दोस्तों, तो आज अनबॉक्सिंग करने जा रहा हूँ आपके लिए ऑडियोनिक के रेक्स 9 स्पीकर की। आप देख सकते हैं, तो ये है डब्बे का फ्रंट। यहाँ पे लिखा है रेक्स 9 रिचार्जेबल स्पीकर, ऑडियोनिक द साउंड मास्टर, एनहांस्ड ऑडियो एंड बेस, वायरलेस रिचार्जेबल पोर्टेबल स्पीकर। ठीक है, और ये आप बॉटम पे देख सकते हैं, इसके अंदर आपको रिचार्जेबल बैटरी देखने को मिल जाएगी, ऑक्स इन देखने को मिल जाएगा, यूएसबी और मेमोरी कार्ड की सपोर्ट देखने को मिल जाएगी, बिल्ट इन एफएम रेडियो देखने को मिल जाएगा और ब्लूटूथ की सपोर्ट देखने को मिल जाएगी स्पीकर के अंदर। बात कर लीजिए इसकी दूसरी साइड की, तो यहाँ पे बेसिक इन्फो लिखी हुई है इसकी, जैसे कि डायमेंशंस वगैरह हो गई और 1 ईयर वारंटी आती है इसके साथ। ठीक है, उसके बाद इनका एड्रेस वगैरह सारा बताया हुआ है, डैनी के साथ जो इनकी कॉपरेशन है वो सारा बताया हुआ है। बाकी कर लीजिए दूसरी साइड की बात, तो सेम चीज़ लिखी हुई है। अब आ जाते हैं टॉप पे। तो टॉप पे बेसिक सा टॉप है, आप देख सकते हैं। सो अभी इसको मैं ओपन करूँगा और आपको दिखाता हूँ कि स्पीकर किस तरह का है। तो चलें इसे खोलते हैं। तो यहाँ पे लिखा है स्मार्ट एलिगेंट डिज़ाइन, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो अभी चलते हैं यहाँ पे। तो ये है गाइस, ओपन कर लिया हमने बॉक्स। यहाँ पे सबसे पहले आपको देखने को मिल जाएगी आपकी केबल। ये है बेसिक USB 2.0 वाली बेसिक केबल है, टाइप A के साथ। उसके बाद आपको आपकी ऑक्स केबल देखने को मिल जाएगी, जो आप अटैच करेंगे जिस भी डिवाइस के साथ में करना है इसको। उसके बाद आपको एक यूज़र गाइड देखने को मिल जाती है रेक्स 9 की, कुछ इस तरह। और उसके बाद मिल जाता है आपको एक रिमोट कंट्रोल, जो कि इस तरह से है, आप देख सकते हैं। सो बेसिक सा कंट्रोलर है, कुछ ज़्यादा ख़ास तो नहीं है इसमें, बट ये है। तो आपको एटलीस्ट एक फंक्शनैलिटी मिल रही है। बाकी अब निकालते हैं स्पीकर को बाहर। ही आप देख सकते हैं, ये है हमारा स्पीकर। सो ये आ गया बाहर। अब कर लेते हैं इसके बारे में बात। सो गाइज, ये रहा आपका स्पीकर। तो ये है गाइज इसका टॉप, कुछ इस तरह से, जैसा कि आप देख सकते हैं। तो जिस तरह से ये इसका टॉप है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका पॉज एंड प्ले का बटन आता है, ये आपका मोड्स का बटन है, ये आपका फॉरवर्ड बैकवर्ड का बटन है, और ये आपका वॉल्यूम कंट्रोलर प्लस टर्न ऑन बटन भी यही है, आप देख सकते हैं। अब बात कर लीजिए यहाँ पे। तो यहाँ पे गाइज आपको एक लाइट देखने को मिल जाएगी इधर, ये देखें। तो ये आपको आइडेंटिफाई करेगी आप किस मोड में है। ये जैसे कि अभी यहाँ ब्लूटूथ मोड में हो, तो ब्लूटूथ लिखा हुआ आ रहा है। तो ये आपको एक LCD देखने को मिल जाएगी। बात कर लीजिए इसके इनपुट्स की, तो ये देखें, ये इसके इनपुट्स हैं गाइज। यहाँ पे सबसे पहले आपको ऑक्स देखने को मिल जाता है, उसके बाद आपको SD कार्ड देखने को मिल जाता है, उसके बाद माइक देखने को मिल जाता है, फिर USB पोर्ट देखने को मिल जाता है, और ये आपको चार्जिंग पोर्ट देखने को मिल जाता है। बाकी बैटरी की बात कर ली जाए, तो यहाँ पे इसकी कुछ बैटरी आएगी, और यहाँ पे लिखा हुआ है कि 1200 mAh की इसकी बैटरी है, आप देख सकते हैं। 10 वाट का पावर आउटपुट है। और साइड्स कुछ इस तरह से इसकी बनी हुई है साइड्स। ये इसका फ्रंट रहा। अभी आपको एक इंटरेस्टिंग चीज़ चेक करवाता हूँ। जब भी आप ऑन करेंगे तो इसके दोनों स्पीकर में आपको लाइट देखने को मिल जाएगी, ब्लूटूथ मोड। और ये देखें गाइस, ब्लिंक करना शुरू कर दिया लाइट्स ने। एक ये आपको पावर बटन और वॉल्यूम रॉकर में भी लाइट देखने को मिल जाती है, और ये स्पीकर में भी LED लाइट देखने को मिल जाती है। तो गाइस, ये है काफ़ी हद तक ये स्पीकर। अब बेसिक की अनबॉक्सिंग थी इसकी, एक छोटी सी आपको दिखाने के लिए। रिव्यू भी इसका जल्द ही आएगा आप लोगों के लिए। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें, और फ्यूचर वीडियोज़ को देखने के लिए बेल आइकन को दबाएं, ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूँ आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए। फिलहाल के लिए इतना था। शुक्रिया, बाय बाय, टेक केयर। मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो।